भाई साहब पूरा अंधेरा है और इसमें सिर्फ एक भगवान बुद्ध की इधर है कृपालु कैप्स। कुछ भी है भाई साहब, शांति तो है इधर। लेकिन इससे पहले कि आप गुफा की ओर अग्रसर, मैं आपका परिचय गुफा के इतिहास के बात कई साल पहले की है, जब यहाँ एक पुलिस के निर्माण उसी खुदाई भाई साहब पूरे गुफा में मैं अकेले ही हूँ। अजीब अजीब सी आवाज़ें आ रही थी और डर भी लग रहा है, कोई दिख नहीं। भाई साहब मैं तो डर गया। इसमें का डरावना मंजर है भाई साहब, कोई नहीं है इसमें, मैं अकेले ही घूम रहा हूँ। पता नहीं एंट्री है या नहीं इसमें, मुझे ये भी नहीं पता। भाई साहब पूरा अंधेरा है और इसमें सिर्फ एक भगवान बुद्ध की मूर्ति है, कोई नहीं है इधर। मैं जल्दी से निकल रहा हूँ, मुझे बहुत डर लग रहा है। इधर अपने भाई साहब क्या भूतिया जगह है ये, आप देख सकते हो। इसका थीम कैसे मतलब तैयार किया गया है, बिल्कुल डरावना फील आ रहा है इसमें।
भगवान बुद्ध की मूर्ति है इसमें। बहुत खूबसूरत मुझे। हाँ घंटा अभी तो बोले बुद्धू लड़की ऐसा लोकेशन पर हमके घर रही कितना बिजोर लगी। गाड़ी को लेफ्ट एंड राइट बेंड करो मैडम, लेफ्ट राइट और थोड़ा ज्यादा बेंड कर सकते हैं आप। सपोर्ट ले लीजिए लेग्स के, बेंड करिए गाड़ी को लेफ्ट राइट। कैमरा देखिए मैडम, स्पीडोमीटर नहीं, स्पीडोमीटर मत देखिए, कैमरा को देखिए मैडम, सामने बॉक्स के अंदर देखिए। आपके लेफ्ट मैडम को बुलाइए मैडम जरा, थोड़ा कैमरा देखिए मैडम, कैमरा को देखना है, बॉक्स के अंदर है हमारा कैमरा। रेस करो। अभी आप तीनों मुंबई हाईवे के ऊपर गाड़ी चला रहे मैडम, जल्दी रेस करो मैडम, पुलिस आ रहा है पीछे, चोरी पता चल गया, रेस करो जल्दी। अब सब देख सकते हैं आपने ग्रीन स्क्रीन की मदद से पूरा बैकग्राउंड चेंज कर दिया हमने। इस प्रकार इफेक्ट को हम कहते हैं क्रोमा की इफेक्ट। As you can see here, we are using a green screen to change the background of the actors. This type of effect is known as the chroma key effect. मैडम जल्दी रेस करो, पुलिस नजदीक आ गया, रेस करो जल्दी, भागो मैडम जल्दी भागो, रेस करो। पिकनिक पे जा रहे थे लोग मैडम, जल्दी पीछे देखो पुलिस आ गया। इतना आराम से कौन छोड़ देखता है मैडम, टेंशन से एक ही सेकंड देखना, जल्दी पीछे देखो, जल्दी सामने। मैडम इतना स्लो मोशन नहीं, थोड़ा स्पीड, जल्दी पीछे देख के और सामने जाना है। यस, अभी सिर्फ कैमरा देखिए, बैकग्राउंड चेंज। अभी तीनों मैडम मेट्रो पटरी के ऊपर गाड़ी चला रहे हैं, वो भी कोलंबपुर मलेशिया में। नाउ 3 मैडम्स ड्राइविंग देयर बाइक ऑन द मेट्रो ट्रेन ट्रैक ऑफ कोलंबपुर मलेशिया। మీరందరూ చూడొచ్చండి ఇక్కడ గ్రీన్ స్క్రీన్ సహాయం। With some wind effect. Rain effect, बारिश के बाद। अभी हम सब मिलके एक छोटा वीडियो देखेंगे स्क्रीन के ऊपर, उसमें आप देख सकते हो किस प्रकार हम साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं इसी प्रकार एक साउंड स्टूडियो की मदद से ये वीडियो में। Let's watch a short video on the screen to understand how we can add sounds in a video with the help of a sound studio. चोर चोर नहीं, चोर मेरा बैग, चोर चोर कोई है, प्लीज somebody help me, चोर मेरा बैग लेके भाग रहा है, चोर। Thank you. हीरो हीरोइन वाला पूरा मजा है। यस सर। अभी आपको मिक्सर चलाना नहीं है, मिक्सर के साथ खेलना है। ऐसे करना है, आराम से चालू बीच बंद, चालू बंद। आपका नाम कहाँ से आ रहे हैं आप? स्वाति कदम, महाराष्ट्र। यस मैडम, अभी आपको हवा ऐड करना है उस वुडन व्हील को। वीडियो स्टार्टिंग से बंद होने तक घुमाते रहना है मीडियम स्पीड पे। हवा और गाड़ी ज्यादा काम है आपका। और वीडियो प्लीज, लाइट्स ऑफ। क्या मैडम स्टार्ट करो हवा, सर फाइटिंग करो आप। स्टार्ट बाइक सर, वेरी गुड, आराम से चालू पर, बहुत बढ़िया। एंजॉय द वीडियो सर, वीडियो देखिए बाद में काम। देखिए हमारे स्टार्स को आगे पर्दे के ऊपर, हमारे स्टार्स on the screen now. As you can see here, we are using a mixer sound to create an art. The bikes on the very part we see here. In the olden days, the movie production teams have used the same technique to create an art. The bikes on the very part we see. इसी प्रकार हमारे पुराने मूवीज में प्रोडक्शन टीम वाले इस्तेमाल करते थे मिक्सरों के आवाज को एक बाइक की आवाज दिखाने के लिए। ಇಂಥ ತರಾನೇ ನಮ್ಮ ಹಳೆ ಮೂವೀಸ್ಗಳಿಗೆ ಪ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಟೀಮ್ಗಳೆಲ್ಲ ಮಿಕ್ಸರ್ ಸೌಂಡ್ ಹೋಗಿ ಎಂಬುದು ಬಳಸ್ಕೊಂಡು ಬೈಕ್ ಸೌಂಡ್ ಎಂಬುದು ತಯಾರು ಮಾಡಿ ತೋರಿಸ್ತಿದ್ರು ಮೂವಿ ಸೀನ್ಗೋಸ್ಕರ. ಇದೇ ವಿಧంగా మన పాత సినిమాలలో కూడా ప్రొడక్షన్ టీమ్ వాళ్ళందరూ మిక్సర్ సౌండ్ ను ఉపయోగించుకొని ఒక బైక్ సౌండ్ ని సృష్టించి చూపించేవారు మూవీ సీన్స్ కోసం.
आपको पता है आलम आरा हमारा भारत का पहला मूवी है जिसमें साउंड इफेक्ट्स ऐड किए थे और वो मूवी रिलीज हुआ था 1921 में। आलम आरा इट्स ए बॉलीवुड हिंदी ब्लैक एंड व्हाइट मूवी। आलम आरा అనేది మన భారతదేశపు మొట్టమొదటి साउंड इफेक्ट्स मूवी है रिलीज है। या हाथ ऊपर तैयार नीचे देखो आराम से उतना जोर में शूट सर। वेरी गुड बुलेट आ गया बहुत बढ़िया। या मैडम घुमा के छोड़ दो। या वेरी गुड रेडी गाड़ी बंद सर बहुत बढ़िया अच्छा चला है सर।